हेलो दोस्तों, ऑनलाइन टेक स्टडी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों मैं हूं अपूर्व और आज आप टाइपिंग स्पीड ग्रो करने का दूसरा पार्ट देख रहे हैं। दोस्तों पहले पार्ट में आपको बताया गया था कि अपनी स्पीड को कैसे बढ़ाना है, अब कैसे किसी भी सॉफ्टवेयर के थ्रू अपनी स्पीड को इम्प्रूव करना है। तो दोस्तों बहुत लोगों के पास ये समस्या है, लगभग 99% लोगों के पास समस्या है कि अपनी स्पीड को तो वो बढ़ा ले गए हैं, लेकिन उसके दौरान गलतियाँ बहुत ज़्यादा हो रही हैं, एक्यूरेसी कम हो गई है। तो दोस्तों इस वीडियो के दौरान आप एक्यूरेसी को बढ़ाएंगे, अपनी शुद्धता को बढ़ाएंगे और गलतियों को दूर करेंगे। दोस्तों ये वीडियो केवल उन लोगों के लिए है जो किसी जॉब के लिए टाइपिंग को सीख रहे हैं या टाइपिंग में इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं। तो दोस्तों ये वीडियो उनके लिए है। तो चलिए दोस्तों सीख लेते हैं, जान लेते हैं। दोस्तों टाइपिंग के दौरान होने वाली गलतियों से बचने के लिए मैं टाइपिंग मास्टर से एक विशेष ट्रिक से आपको बताऊंगा कैसे अपनी टाइपिंग में होने वाली गलतियों को दूर करना है। तो चलिए इसे ओपन करा लेते हैं। मैंने इसे ओपन करा लिया है और ये ओपन हो रहा है। इसके बाद आप देख सकते हैं इसमें जो आपकी प्रोफाइल है, अपनी प्रोफाइल से ओपन करिए और इसके बाद आपको जाना है टाइपिंग टेस्ट पर और कोई एक टेस्ट को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद स्टार्ट टेस्ट करके उस टेस्ट को टाइप करना है। ये हो चुका है। अब इसके बाद देखना है कि इसमें कौन सी हमारी कीज गलत हैं। सबसे पहले देखिए टाइम यूज 1 मिनट का था, ग्रॉस स्पीड 43 की है और नेट जो है वो 38 की है। इसके बाद देखिए आपकी ओके कीज कौन सी हैं, डिफ़िकल्ट कीज कौन सी हैं और प्रॉब्लम वाली कीज कौन सी हैं। तो ओके वाली हमको नहीं सीखना है क्योंकि वो ओके हैं, लेकिन इधर देख सकते हैं आप .um ये जो कीज़ हैं इनमें हमें बहुत प्रॉब्लम है और इन्हीं से हमारी एरर हो रही है। ये इतनी कीज़ आप देख रहे हैं, इसमें की शुरुआत की 4 कीज़ जो हैं इनसे बहुत ज़्यादा एरर हो रही है, क्योंकि एरर किन्हीं स्पेशल वर्ड से ही होती है। तो रिव्यू पर जाना है आपको और रिव्यू में यहाँ पर आपको वो कीज़ टाइप करनी है जिनमें आपको प्रॉब्लम है। तो ये कीज़ हमने पहले देख रखी थी। इसके बाद हम इसको स्टार्ट कर देंगे, स्टार्ट रिव्यू, और इस मैटर को टाइप करेंगे। ये हम इसे टाइप कर लेते हैं। यह हमारा उन कीज़ का रिव्यू हो रहा है। इस रिव्यू के दौरान उन जो कीज़ में हमें प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। ये हमारी एक्सरसाइज हो चुकी है जो हमारी डिफ़िकल्ट कीज़ थी। और चलिए अब आपको नेक्स्ट करके दूसरी जो एक्सरसाइज है वो वर्ड्स में होती है, क्योंकि हम जब कोई मैटर टाइप करेंगे तो वो वर्ड्स में होगा, ना कि लेटर्स में। तो ये मैं वर्ड्स को टाइप कर रहा हूँ। दोस्तों टेक्स्ट में जब आप कुछ टाइप करते हैं और गलत होता है तो उनका जो जिम्मेदार सभी कीज़ नहीं होती हैं। कुछ ऐसी कीज़ होती हैं जिन्हें प्रेस करने में हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, उन्हीं की वजह से हमारी एरर्स होती हैं। तो इस रिव्यू के दौरान हमें ये सीख मिलता है कि जो हमारी डिफ़िकल्ट कीज़ हैं उन्हें भी हम पहचान जाते हैं और उनकी प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए ये हमारा जल्द ही रिव्यू समाप्त हो चुका है और देखिए ये बिफोर रिव्यू का कैसा था और आफ्टर रिव्यू में कैसा है। सारी कीज़ जो हैं वो डिफ़िकल्ट और प्रॉब्लम वाली कीज़ ओके लिस्ट में आ गई हैं, यानी कि हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है
और अब हम कुछ भी टाइप करेंगे तो वो सही सही टाइप होगा। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा मेथड है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करिएगा और आगे की वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए।